I think we can start because Anshu's time is also precious. I mean, he has many other agendas, I think, apart from giving talks on Zoom, and more important agendas, actually. And we have limited time, so Anshu, this would be about 45 minutes to an hour session. Would that be okay with you? Yeah, absolutely. Okay. I mean, we have time till, I mean, that Zoom is blocked for 1.5 hours, but we have put it no. 45 minutes. We'll see the flow. That's not an issue. Yeah, okay. Yeah. So thank you very much for accepting our invitation. And once again, welcome you to XLRI. I don't know. Now, I think I lost count. And perhaps we should declare you as a honorary XLR. I think this must be 10th or 12th or 14th time when you are interacting with us. And thanks also to the team of students who actually initiated it. It was not my initiation. It was the, I mean, I would name as a group three of introduction to the entrepreneurship course, who had actually, you know, as a part of the project which they were doing, had written to you, your organization, and then they got connected. So many of the questions which they had asked, which were very basic, I think they had already been answered, because I mean, and those questions have been answered otherwise also in numerous interviews and, you know, with the Doordarshan or Ravish Kumar or Anirudh Richa Anirudh. So most of those questions have been identified, but the way we thought it would be good to, you know, get the best out of the time you are giving us. While I'm sure most of us do know what GOONJ is all about, but it may be a good idea if we can spend about, you know, some 10-12 minutes talking about, you know, kira kahan se laga, as you always use the term, as well as not just what GOONJ does. I think most all of us know what GOONJ does, but something more in terms of how GOONJ does it, you know. So more the operational part, like 3,500 tons of material, sorting it, reaching it to different places, keeping a track, getting a feedback that it has reached, and customizing it to the local requirement. I mean, that requires a lot of you know, planning and detailing. I think much of the stories of social entrepreneurs are more about the, you know, the feel-good kind of a thing. You know, impact, but I know, and because I've been to GOONJ and I've seen others also, that there are a lot of hardcore planning and other things which go behind this. So I would also like you to, you know, focus on that in terms of how you manage your manpower, how you manage logistics, how you manage the funding, etc., etc. And then we'll go to, I mean, after that 10-12 minutes, we'll go to some larger issues which I think are much more relevant, related to GOONJ, but also related to the larger society and the civil society ecosystem. So I'll come to that later, but let's start. Okay, fine. Great, Nick. And you know, additional time is not at all an issue, because if you know, I think almost every time I came there, I also used to have a late night or evening session in one of the classrooms. I showed them the photograph today. so that's one of part the of my Excel journey. Fine. Thank you so much for, you know, organizing this. And mera bahut simple ye hai, and all of you are okay with Hindi also, or is someone who does not understand? It's fine. Okay, Hindi is fine, sir. Otherwise, wo aapko translate karne mein time nikal jata hai. That's what. So I always tell people that I am here because of GOONJ, but not for GOONJ. Whenever I take a session, matlab mujhe aap log bula rahe hain, to obviously पूरा क्रेडिट सब कुछ GOONJ को ही जाता है, बिकॉज लाइफ में पिछले 20-21 साल में और कुछ किया नहीं है, बट इट्स नॉट फॉर GOONJ. बट आई जस्ट शेयर द स्टोरी इन नटशेल, और अभी वो बहुत रेलेवेंट हो गई है सारी स्टोरीज, बिकॉज द वे द इकोसिस्टम, द सोसाइटी, द पॉलिटिक्स, द इकोनॉमिक्स, द सोशल फैब्रिक हैज चेंज्ड. उसमें शायद हम लोग और ज़्यादा रेलेवेंट हो जाएंगे, पीपल हु आर थिंकिंग इन दिस डायरेक्शंस, इंक्लूडिंग मेनी ऑफ यू हियर इन दिस यू नो दिस स्मॉल सेशन. क्योंकि देखिए, मैं ये मानता हूँ कि
जो भी पिछले कुछ महीनों में हुआ है एंड स्पेशली व्हेन वी सॉ दिस लैक्स ऑफ एंड पीपल और मिलियंस ऑफ पीपल वॉकिंग इन द मोस्ट डिस्ट्रेस्ड सिचुएशन वेयर वी आर नाउ इवन सेइंग कि उनमें से जितने लोग सड़कों पे मर गए उनका डेटा ही नहीं है हमारे पास में इस देश के पास में मतलब किसी जिले के पास किसी म्यूनसिपलिटी के पास डेटा नहीं है तो बहुत दुखद है. मैं आज ही सुबह एक सेशन में बोल रहा था कि वी आर फ्रॉम ए कंट्री वेयर एवरी सिंगल इंच ऑफ स्पेस चाहे वो एक इंच जगह हो कहीं की उसमें कम से कम 3 से 4 ऐसे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जिनको हम चुनते हैं. सो देर इज ए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट देर इज MLA you know there and then I'm not even talking about Rajya Sabha and Vidhan Sabha and all I'm just talking about jahan pe hum individually ja ke vote dalte hain aur in logo ko chunte hain. You have an MP, you have an MLA or you have a Gram Sabha or Nagar Parishad person. Matlab aap sochiye ki har ek inch 3 chune hue log govern karte hain और उसके बाद भी लोग सड़कों पे चलते रहे भूखे मरते रहे और हमारे पास ना डेटा है ना कुछ पता है. तो मतलब मैं ये मानता हूँ कि और स्पेशली आप लोग जो मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स हैं शायद उनको उनका रोल अब और इम्पॉर्टेंट हो गया है क्योंकि बहुत कुछ गलत आप लोगों ने भी किया है. वो जो मेरे जैसी और आपके जैसी जो पढ़ी लिखी फ्रेटर्निटी है जो कहीं स्मॉल टाउन से उठ के आई थी और फिर दो तीन तीन साल के हम लोगों ने अपने कोर्स किया. आई एम ऑल्सो पास आउट ऑफ IIM सीनियर्स फॉर मास कम्युनिकेशन. मैंने भी वहाँ 2 साल लगाए हैं. आई एम ए प्रिविलेज वन. और आके उसके बाद हम लोगों ने बहुत दुनिया भर में डंके बजाए बोला साहब जब पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी बैठती है इंडिया की इकोनॉमी तो खूब चलती रहती है तो ना क्योंकि इनफॉर्मल इकोनॉमी है. वो इकोनॉमी इनफॉर्मल इकोनॉमी कितनी बुरी तरह से बैठी हुई है और उसकी कितनी बेंचमार्किंग लो है. उसमें 10-12 हज़ार फार्मर्स सुसाइड कर लें हर साल वो हमारे लिए खबर नहीं है. सड़कों पे लोग चलते चलते मर जाएं ट्रेन से कट के मर जाएं वो हमारे लिए नंबर नहीं है. वी कम फ्रॉम दैट कंट्री अनफॉर्चुनेटली राइट. और मुझे कभी मतलब मैंने इकोनॉमिक्स पढ़ी है और छोटे छोटे शहरों से पढ़ी है. दिल्ली आया था 1990 में टू डू माई मास कम्युनिकेशन. आई डिड दैट आई डिड माई जर्नलिज्म देन आई डिड माई एडवर्टाइजिंग एंड PR. 98 में आई वॉज अ पार्ट ऑफ एस्कॉर्ट्स और उस समय ये कीड़े वाली बात थी जो उठी. और थोड़ा सा ये हुआ था कि अपने जर्नलिज्म के दिनों में और प्लस एक उत्तरकाशी का एक मैसिव अर्थक्वेक था 1991 में जो मेरी पहला एक्सपोजर था रूरल इंडिया का और डिजास्टर्स का. आई थिंक उन सब चीज़ों से थोड़ा बहुत कुछ अलग सोचना शुरू करा था अलग सीखना शुरू किया था. एंड देन very soon we figured out that that the issue of clothing is one of the most neglected issues. To be honest, jab 98 mein jab ye shuru kiya tha informally goonj 99 mein formally we didn't even know ki aur kaun kaun se ignored issues hain because matlab ek to us samay google god nahi the to libraries pe dependency hoti thi ya classes attend karni padti thi aur I was known for bunking classes to maine bahut acha student mein aisa raha nahi hu. मैं ज़िंदगी में एक ही बार फर्स्ट डिवीज़न आई उसके बाद कभी आई नहीं तो और लाइब्रेरीज में भी जाके नहीं बैठता तो मेरा पर्सनल एक्सपोजर बड़ा टू बी ऑनेस्ट कम था. प्रैक्टिकल था बिकॉज आई वाज स्पेंडिंग मोर टाइम ऑन द रोड्स देन द लाइब्रेरी और द क्लासेस इवन इन माई ड्यूरिंग माई अपब्रिंगिंग और इन माई जर्नलिज्म डेज. तो उसी समय ये वाला पूरा जस्ट बिकॉज आपने कहा कि मैं गूंज की स्टोरी पहले शेयर कर दूँ तो वो स्टोरी बहुत सिंपल है कि 3 बेसिक नीड कॉल्ड रोटी कपड़ा मकान एंड देन यू इग्नोर कपड़ा इतना इम्पोर्टेंट पार्ट कि इवन हम लोग वेबिनार में हैं तो भी कपड़े पहन के अटेंड कर रहे हैं एट द एंड ऑफ द डे. और कपड़ा जो अनफॉर्चुनेटली एक्सट्रीमली अनफॉर्चुनेटली इज द फर्स्ट विजिबल साइन ऑफ पॉवर्टी. और इंडिया में तो आप एजुकेटेड हैं कि अनएजुकेटेड हैं अपर कास्ट हैं लोअर कास्ट हैं सारे जहाँ जहाँ आपको सोसाइटी को डिवाइड करना होता है आप कपड़ा देख के कर लेते हैं बाकी आपको सोचने समझने की ज़रूरत नहीं है. आप पहला अपना जो परसेप्शन है वो कपड़ा देख के क्रिएट कर लेते हैं विच इज़ एक्सट्रीमली अनफॉर्चुनेट बट ये इस देश की रियलिटी है. मतलब मैं तो बहुत सारे सेशंस में बोलता हूँ और ये आप लोगों ने प्रैक्टिकली देखा होगा कि जो गलियों में और मोहल्लों में और कॉलोनीज में जो कुत्ते भौंकते हैं दे ऑल्सो लार्ज you know most of the time they decide on the basis of cloth कि कौन बंदा कौन से कपड़े पहन के घूम रहा है. तो
मेरे जैसे लोगों पे कम भोंकते हैं और जो मेरा सामान किसी स्टोर से डिलीवर करने आता है साइकिल पे उस पर ज़्यादा भोंकते हैं, जो मेरा कचरा उठाता है उस पर ज़्यादा भोंकते हैं. That's so unfortunate. And then we also realize that you have more deaths in winters due to lack of clothing than earthquake or floods in this country. और वो मतलब जब सड़क पे मरने वाले का नंबर हमारे पास नहीं है तो विंटर्स में कपड़ों की कमी से मरने वालों का क्या होगा. तो ये जो आप लोगों ने कुछ लोगों ने हबीब की स्टोरी शायद सुनी होगी that how this dead body picker used to pick up the dead bodies and then how I met him in way back in 1991. And when he said ki jaadon mein uska dhanda badh jata hai, then I found that every 24 hours he was picking up 10 to 12 dead bodies in a cycle of 24 hours, 4-5 kilometer ki range mein. Jo bahut bada number hai, bahut hi bada number hai. Yadi aap usko desh ki population se multiply karenge. Aur dusra unki beti jisne kaha tha ki jab mujhe thand lagti hai to main laash ke saath chipak kar so jati hu. Aur laash tang nahi karti, laash karvat nahi badalti. Aur मेरी बहुत समय की जो स्ट्रगल है, दिस इज आई एम टॉकिंग टू यू नॉट जस्ट टू शेयर द स्टोरी बट ऑल्सो टू से दैट इट्स एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू लुक बियॉन्ड एंड एब्सोल्युटली सी द इनविजिबल पार्ट ऑफ इट. जो दिख रहा है हमारे सारे जो प्लानिंग और जो निष्कर्ष जो नतीजे हैं, वॉट एवर वी प्लान वॉट एवर वी ट्राई टू एग्जीक्यूट, वो एक्चुअली उसके बेस पर होता है. बट देर इज समथिंग एब्सोल्युटली बियॉन्ड that and we will talk in the present context in the next few after few minutes. To mera pehla perception ye tha ki log thand se marte hain kyunki abhi bhai ne kaha tha jaadon mein unka dhanda badh jata. When you look beyond then you realize ki actually the cold is not killing people, because if the cold kills people even I would have died. Bhai main apne scooter par I think bajaj super hua karta tha us samay, मैं उस पर 60-70 की स्पीड पर ठंड में जिंदा रहता हूँ और कोई इंसान सड़क पे बैठा हुआ मर जाता है तो ये ठंड तो नहीं है, क्योंकि तो ठंड में तो मैं मूविंग था तो मैं पहले मरना चाहिए था. इट इज बेसिकली नॉट द कोल्ड बट द लैक ऑफ क्लोथिंग. इट्स अ हाईली प्रिवेंटेबल डेथ एंड इट्स एन इश्यू विच इज बियॉन्ड, क्योंकि हम तो ठंड मान के चल रहे हैं. दूसरा वो जो उस बच्ची ने कहा लाश के साथ चिपक कर सो जाती है, तो मैं तो अर्बन पढ़ा लिखा हूँ तो मेरे हिसाब से तो डेड बॉडीज आर कोल्ड. तो मेरे अपने लॉजिक्स चल रहे हैं कि डेड बॉडीज आर कोल्ड, जबकि मैं एक हफ्ते उस बच्ची के साथ में निकाला है सुबह से रात तक वहाँ रहा हूँ. तो आई शुड हैव बीन द फर्स्ट पर्सन टू एक्सेप्ट इट एज इट इज, बट बिकॉज आई हैव माई ओन सेट्स ऑफ लॉजिक विच आर एब्सोल्युटली इलॉजिकल मोस्ट ऑफ द टाइम, मैं ये कोशिश कर रहा हूँ ये बताने की कि नहीं लाशें ठंडी होती है, बिकॉज आई एम नॉट अंडरस्टैंडिंग द रियलिटी. मेरे लेंस और मेरी लाइफ और उसके लेंस और उसकी लाइफ में बहुत डिफरेंस है. तो ये सब करते करते रियलाइज हुआ कि भाई कपड़ा तो मुद्दा ही नहीं है. और मजेदार बात यह है और जो दुखद है कि आप MDG देखिए, SDG देखिए, दुनिया के सारे इश्यूज कवर होते हैं. आई एम प्रीटी श्योर अब कोविड भी आ जाएगा उसमें या आ गया होगा, लेकिन कपड़ा उसमें इशू ही नहीं आता. तो पहला विजिबल साइन ऑफ पॉवर्टी इज एक्चुअली नॉट ए सब्जेक्ट फॉर डेवलपमेंट, वो डेवलपमेंट इशू ही नहीं है. तो दैट्स हाउ वी स्टार्टेड वेरी स्मॉल विद 6-7 यूनिट्स ऑफ पर्सनल क्लोथिंग. वी वर मैरिड फॉर 3 इयर्स और हमने बस ये तय किया कि जो हमने यूज़ नहीं करा उसको निकालते हैं. तो कोई उस टाइम एक बहुत ही मिडिल क्लास स्कूटर पर घूमने वाली फैमिली कुड ऑल्सो टेक आउट 6-7 यूनिट्स, जो बहुत एनकरेजिंग था. तो लगा कि बहुत कुछ होगा. और क्योंकि उत्तरकाशी वगैरह में बहुत ही बेइज्जती और बेकदरी देखी थी ऑफ द पीपल हु आर अनफॉर्चुनेटली कॉल्ड बेनिफिशरीज एंड ऑल दैट. तो हमारे आपने कभी लैंग्वेज में डोनर बेनिफिशरी जैसे डीमीनिंग वर्ड हम यूज नहीं करते, क्योंकि हमें यदि आप लोग एक एक्सरसाइज कीजिएगा, यदि मैं वहाँ क्लास में होता तो आपसे करवाता पक्का. यार कल मेरा नया फितूर है. मैं लोगों से कहता हूँ कि आप ना 2 मिनट तक अपने हाथ का एक्शन रखिएगा ऐसे ही. मे बी वन ऑफ यू कैन इवन ट्राई टुडे. आप अपने हाथों से एक्ट करते रहिएगा, हाथ आपके शांत नहीं होने चाहिए. एंड यू शुड यूज द वर्ड डोनर बेनिफिशरी इन योर कॉन्वर्सेशन इन वॉट एवर डायलॉग यू से. कैन समवन वांट्स टू ट्राई, प्लीज ट्राई. दो एक मिनट तक बोलते रहिए, कुछ भी कहानी बताइए, डोनर बेनिफिशरी का बात कीजिए और आपके हाथ हिलते रहने चाहिए. कैन समवन ट्राई? Worth trying.
इस बार ट्राइंग आप करके देखिए, मजा आएगा. आपके हाथ विजिबल होने चाहिए स्क्रीन पर, करके देखिए जरा. Must try. Yes, sir. Yes, sir. So I'll try. So are my hands visible? Yes. Yeah. So basically, I since it's a random thing, so I would go about talking how we went, how we reached, sir, and when we were researching through the parts, we came to know about like Madhuka sir gave us intro about this part and how I was myself was not very sure about these things. But how we came to know that GOONJ actually was dealing with such issues and how they donated the started donating the clothes. So yeah, it's like this. Use the word donor and beneficiary. So basically how. Yeah. So how GOONJ started and how they were able to transport the materials from the donors to the beneficiaries as such. So this is when I say donor, it is this, and the beneficiaries are going like this. Not only that, Saurabh. All of you can try this. Whenever we talk about this, we say donor. Yeah, that's what we are putting it out. Like beneficiaries are on the other side, and donors are this side. And always, donor is sitting on a platform or standing on a platform. Beneficiary is somewhere down, right? So, मैं बहुत time से ये कहता आ रहा हूँ कि जब आपके thought process में ये donor है और ये beneficiary है नीचे, और फिर तुम जाके equality की बात करते हो, तो होगा कैसे? तुम्हारा तो thought process ही नहीं है. We are not talking about it. हम यही वजह है कि हम कुछ भी एक यदि किसी को दो कपड़े भी देके आते हैं या किसी को ब्रेड देके आते हैं तो हम उठाकर उसको फेसबुक पे डालना की कोशिश करते हैं कि न जाने हमने क्या भला कर दिया. तो यदि I'll come back to GOONJ, okay? Because अभी ये फ्लो में मेरा गुस्सा है तो इसलिए मैं उसको शांत नहीं करना चाहूंगा. मैं ये कह रहा हूँ कि यदि इस पूरे डिजास्टर ने जिसको आप कोविड बोलते हैं यदि उसने भी हमारी अकल ठिकाने पे नहीं लाई तो क्या चीज है जो अकल ठिकाने पे लाएगी? वो हर एक इंसान जिसने हमारा घर बनाया वो सड़क पे आ गया और हम लोग घरों में बैठ के पिछले 6 महीने से 5 महीने से वेब वेब चैट कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं. मतलब हमारी लाइफ में ऐसा कुछ नहीं हुआ. क्रिप मारते हैं कि यार हम आउटिंग पे नहीं जा पा रहे, दैट इज अवर क्रिप ना, कि हम आउटिंग पे नहीं जा पा रहे, हम इंस्टीट्यूट में नहीं कर पा रहे, क्लासेस तो आपकी हो रही है, दोस्तों से नहीं मिल पा रहे. बेसिकली हमारा सेटअप दुख थोड़ा अलग है. आई विल नॉट से इलीट और व्हाटएवर, वो हमारे सेटअप दुख है. बट वो जो सेटअप दुख है पूरा, जो जिस जो बंदा ने जिन जिन लोगों ने शहरों को बसाया, जिन लोगों ने हमारी जिंदगी को बसाया, वो सड़क पे निकल गया. तो जिसने मेरा घर बनाया वो बेघर, जिसने चावल उगाए जिसकी वजह से मैं दबा के खाता हूँ, और आजकल इन 4-6 महीनों में हमें से बहुत सारे लोग कुक भी हो गए, अच्छे हों बुरे हों, बट हो गए हैं हमारी, मतलब नॉट वी कांट मैच प्रोफेसर शुक्ला इन एनी केस एनी ऑफ हिज डिश, बट स्टिल यू नो मेनी ऑफ अस एक्सप्लोर्ड अवर सेल्स कि कुछ तो हम बना ही लेते हैं. वो हर एक इंसान जिसने चावल उगाया वो बाहर खड़ा हुआ है लाइन में, और इतना डिग्निफाइड इंसान आज आपके रिलीफ पे डिपेंड करता है. तो ये सबसे बड़ा बात यह है कि मैं डिग्निटी की बात करूंगा व्हेन आई टॉक अबाउट GOONJ इन द नेक्स्ट 2 मिनट्स, बट बहुत इंपॉर्टेंट लेसन फॉर ऑल ऑफ अस इज दैट It is not about business as usual. It is not about supporting people and all that kind of blah blah blah. Fine. It is not about economy. It is not about GDP. वैसे भी GDP गिरती चली जा रही है. हम तो accept करने को भी तैयार नहीं है as a nation. इतने बुरे हाल हैं economy के. It is all about whether we valued our fellow citizens or not, or whether we still value our fellow citizens or not. जो एक बात मैं पहली वेबिनार से बोल रहा हूँ, पिछले मार्च से जब शुरुआत हुई थी ये सब कहानी की, मैं पर्सनली बहुत टूटा था. मतलब मैंने बहुत समय अपना डिजास्टर्स के बाद लगाया है, और मैं पर्सनली आई चूज टू गो टू एनी बिग डिजास्टर एंड स्टे देयर फॉर अ फ्यू वीक्स. ये मेरा अपना पर्सनल चॉइस है. आई हैव वन ऑफ द मोस्ट कॉम्पिटेंट टीम. सो द फैक्ट रिमेन्स कि यदि केरला में फ्लड आते हैं और मैं नहीं जाता तो ऐसा नहीं है कि काम स्केल अप नहीं होगा या चैप्टर सेटअप नहीं होगा. आई वी हैव लॉट ऑफ
very efficient, very beautiful people in the room. But I go myself because मुझे हमेशा ये डर रहता है कि हम जैसे लोग जिनको बहुत सारे अवार्ड्स मिल गए हैं, बहुत सारा स्टैंडिंग ओवेशन मिलता है, लोग सुनते हैं, कब हमारे माथे पे कुछ चढ़ जाए हमें पता नहीं लगता. सडनली जब आप डिजास्टर में जाते हो तो आपको लगता है कि भाई जिसके पास होता है वो खोता है, जिसके पास जितना है वो उतना खोता है. तो आप इमीडिएटली जमीन पे आ जाते हो. फिर आप ऐसे कीड़ा ऑफ जर्नलिज्म और as you know, someone who has a camera in his hand largely whenever I travel, आप डिस्ट्रेस को कैप्चर करते हो, आप डेड बॉडीज को कैप्चर करते हो. हबीब भाई के टाइम से लेके अब तक आप डेड बॉडीज को कवर कर रहे हो. मैं आपको सच बता रहा हूँ और ये बात मैं हर फोरम पे बोल रहा हूँ, मैं जितना इस पर्टिकुलर डिजास्टर में टूटा अंदर से, मैं उतना कभी किसी डेड बॉडी को देख के भी नहीं टूटा. और मैंने खासतौर पे सुनामी में बड़े बड़े गाड़ियों में ट्रॉलीज में डेड बॉडीज भर के आया करती थी और गड्ढे में डाल दी जाती थी, मतलब क्योंकि इतना बुरा हाल हो गया था उस समय वहां पर. आई हैव सीन दोज डिजास्टर्स. और इस पर्टिकुलर डिजास्टर में उतना आप जिंदा इंसान को देख के जितना टूटे हो, क्योंकि मुझे ये लगा कि सारी मेहनत सब बेकार हो गया. हम लोग शायद सोसाइटी में फैब्रिक के बारे में ऑलरेडी हिंदू मुसलमान में बढ़ते जा रहे थे और उसके बाद ये जो पूरा बवाल मचा है इतना बड़ा. मेरा सवाल सबसे ये है और ये शायद आप लोगों के लिए एज द स्टूडेंट्स ऑफ मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बिकॉज ऑल ऑफ यू रियली एट द एंड ऑफ द डे यू रीच और यू कमांड अ वेरी रिस्पॉन्सिबल पोजिशन. आपके साथ में आपकी बहुत बड़ी बड़ी टीम काम करती है, आप में से कुछ लोग किसी कंपनी के MDs हो जाएंगे आज से 10 साल बाद, 20 साल बाद, जितना भी समय लगेगा. तो बहुत इंपॉर्टेंट है वो लेसन हम सब लोगों के लिए, एंड इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट दैट मैनेजमेंट या कोई भी इंस्टीट्यूशन इस चीज को समझाना शुरू करे और इस बात का जवाब ढूंढे कि ऐसा क्या हुआ कि इस देश के लाखों लोग, वी डोंट इवन नो द नंबर्स, बट एवरी सिंगल रोड वॉज फुल ऑफ पीपल दैट पर्टिकुलर टाइम. दे डिडंट ट्रस्ट एनी ऑफ द पॉपुलर गवर्नमेंट, नो MP, नो MLA, नो मिनिस्टर, नो काउंसलर. दे डिडंट ट्रस्ट एनी वन ऑफ देम. दे डिडंट ट्रस्ट देयर एम्प्लॉयर्स. दे डिडंट ट्रस्ट द अंबानीज एंड द अदानीज ऑफ दिस कंट्री. दे डिडंट ट्रस्ट पीपल लाइक अस, fine, who are otherwise always in limelight. They didn't trust us. They didn't trust professors. They didn't trust you. They didn't trust me. They didn't trust their neighborhoods. Wo har ek driver, wo har ek factory ka mazdoor, even software engineer, you know, unfortunately humne migrants ki aisi image bana di hai ki migrant ka matlab labor. But main bhi to migrant hu. मैं प्रिविलेज माइग्रेंट हूँ, मैं बाई चॉइस माइग्रेशन करके आया था. बट जो भी इंसान इस देश में बाई कंपल्शन माइग्रेशन करके आया था, वो हम में से किसी पे उसका ट्रस्ट नहीं रहा और वो चल पड़ा. वो अपनी फैमिलीज को एक लिटरली पोटली पोटली सामान लेके चल पड़ा. कितनी दूर जाना है नहीं मालूम, कितने रात और दिन चलना है नहीं मालूम, रास्ते में खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा नहीं मालूम, कौन जिंदा रहेगा कौन मरेगा नहीं मालूम. डिस्पाइट द फैक्ट कि उनके व्हाट्सएप पे पुलिस की लाठियों के वीडियोज आ रहे थे, डिस्पाइट द फैक्ट कि उनके अपने गांव के लोग उनको डिस्ट्रेस की न्यूज दे रहे थे कि यहाँ बस नहीं मिल रही, यहाँ पुलिस मार दिया, यहाँ बॉर्डर पे रोक दिया, उसके बाद भी वो बंदे चल के गए. ये वही कंट्री है जो इनफॉर्मल इकोनॉमी की बकवास करता है हमेशा से, जिसने इस देश ने इस अपने मजदूरों को कभी उनका पैसा ही नहीं दिया, जो आज भी फार्मर को अनस्किल्ड प्रोफेशन, फार्मिंग को अनस्किल्ड प्रोफेशन बोलता है. और यहाँ पे उन्हीं के उगाए हुए 50 किस्म के चावलों से चावल चुनता है, बट तब भी उसको अनस्किल्ड प्रोफेशन बोलता है. ये वही कंट्री है जो मैं और आप यदि कागज पे कुछ एक कॉन्सेप्ट नोट बना दें तो हमको इनोवेटर बोल दिया जाता है. और जो गाँव में सुबह से शाम तक इनोवेशन करता है, सुबह ही मैं एग्जाम्पल दे रहा था कि जो टैप पे पुरानी एक कोल्ड ड्रिंक की बॉटल लगा के उसके पानी के फ्लो को कम कर सकता है, वो इनोवेटर नहीं है. जो एक जनरेटर को या गाड़ी के इंजन को 24 घंटे यूज करता है मल्टीपल पर्पस से, वो इनोवेटर नहीं है. उसको हम बड़े गर्व से कहते हैं जुगाड़. तो मेरा कागजों पे किया हुआ चीज इनोवेशन है और उस बंदे की प्रैक्टिकल चीज जिसने गांव की जिंदगी बदली है या बच्चों की जिंदगी बदली है या पानी बचाया है,
या खेती और गाड़ी दोनों चालू हो जाती हैं, वो जुगाड़ कर रहा है। तो जब तक ये एरोगेंस नहीं जाती हम लोगों से, हमारे पढ़े जैसे लिखे लोगों से, तब तक इस कंट्री में आप किसी अच्छे फ्यूचर की अब पॉसिबिलिटी मत देखिएगा। मैं बहुत साफ शब्दों में बोल रहा हूँ, क्योंकि उन लोगों के सड़कों पर मौत के जिम्मेदार हम लोग हैं, उनके डिस्ट्रेस के जिम्मेदार हम लोग हैं। पहले फार्मर सिर्फ सुसाइड करता था, वो खबर नहीं थी, आज आम इंसान सुसाइड कर रहा है, वो भी खबर नहीं है। उस डिस्ट्रेस की जिम्मेदारी हम लोगों की है, क्योंकि हम में से बहुत सारे लोग छोटे छोटे शहरों और गांवों से निकले हुए लोग हैं, एंड वी नेवर लुक बैक। वी ऑलवेज यूज्ड, स्पेशली यू नो द पीपल इन मैनेजमेंट एंड द पीपल हु आर रनिंग कंपनीज, उन्होंने हमेशा गांव के इंसान को एक कस्टमर, एक कंज्यूमर मान के चला। गांव के इंसान की वजह से जिंदा है ये कभी देखा ही नहीं। और डिग्निटी है ही नहीं, डिग्निटी हमारे यहाँ शब्द ही नहीं है। ये जो हम जॉय ऑफ गिविंग वीक करते हैं, अभी आप लोग सब इसका हिस्सा बनेंगे, इसका नाम दान उत्सव हुआ था, एंड मैं बहुत गुस्से में था। और समय मतलब हम तो दान मानते ही नहीं, हमें तो ऐसा लगता है कि जो भी इंसान पुराना सामान दे रहा है अपना, जो गूंज की लाइफलाइन है, बट उसके बाद भी हम साफ शब्दों में बोलते हैं कि पुराना सामान आप कह ही नहीं सकते कि आप दान करके, यू आर नॉट डोनेटिंग ओल्ड स्टाफ। हाउ कैन यू कॉल योर समथिंग विच यू हैव ऑलरेडी यूज फॉर मेनी ईयर्स, विच यू हैव ऑलरेडी मेंटली डिस्कार्डेड, नाउ यू वॉन्ट टू फिजिकली डिस्कार्ड इट, how can you even call it a donation, it's a discard. Let's be thankful to every single person who is using your second hand goods, because wo insaan usko nayi zindagi de raha hai, dobara zindagi de raha hai aapke discarded saman ko jisme aapne bahut hard earned apna money lagaya hai, usko izzat de raha hai, wo usko leke bhi wo khush hai. We have to be very thankful and respectful to those people, and that's all about GOONJ ka model, ki humne bahut simple sa kaam kiya. We deal with almost 6,000 tons of material now, aaj ki date mein. We are almost 1,000 people spread over in about 25-26 states. COVID ke time mein thoda aur footprint hamara badh gaya hai. Aur koi 20 chote bade offices hain, hardcore logistics ka kaam karte hain. Giving ko bahut dignify kar diya hai, kyunki humne sirf ye kaha ki charity kahin na kahin hatni chahiye. Charity एक वन ऑफ हो सकती है, बट चैरिटी शुड नॉट सस्टेन, बिकॉज चैरिटी किल्स डिग्निटी, एंड डिग्निटी के बिना कोई डेवलपमेंट नहीं होता। और चैरिटी हमेशा एक बहुत ही फेवरेट सब्जेक्ट रहा है करने वालों का, रिसीव करने वालों का वो फेवरेट सब्जेक्ट नहीं है। आपने बहुत बार देखा होगा कि लोग यदि कुछ सामान लेने भी आते हैं तो वो मुंह ढक के आते हैं, फिर हमारे जैसे लोग जिनको अच्छी फोटो चाहिए और जो ये इस बात को बार बार प्रमोट करते हैं कि लोगों को मोटिवेट करने के लिए एक गिविंग की पिक्चर बड़ी जरूरी है, बेनिफिशियरी की पिक्चर लाइए, सैनिटरी पैड बांटते हुए भी पिक्चर्स खींचने की कोशिश करते हैं हम लोग, वो सारा हम भूल जाते हैं कि उस इंसान की जगह मैं खड़ा होता है, मेरे घर का कोई इंसान खड़ा होता तो क्या फोटो बनती, तो क्या हम फोटो ले पाते। केरला के घर में जाके यदि हम घर साफ कर रहे हैं किसी का, तो साफ करने के बाद उस घर में उस बंदे के बेनिफिशियरी के साथ फोटो खींचना ज्यादा जरूरी है क्या? क्या हमारा मतलब समाज में इतना भी विश्वास नहीं है कि लोग हमारे ऑर्गेनाइजेशन हमारे बिना फोटो के हमारी बात को भी रख लेगा और मान लेगा कि हाँ भाई अंशु ने किया होगा या सौरभ ने किया होगा या कृतिका ने किया होगा, इतना विश्वास तो कमाते हैं ना। तो हमने चैरिटी बिल्कुल हटा दी, हम वी कलेक्ट अबाउट 6,000 टन ऑफ मटीरियल, क्लॉथ यूटेंसिल, फुटवेयर, ओल्ड टाइल्स, विंडोज, डोर्स, एनीथिंग एंड एवरीथिंग, और उसको बहुत ही एक साइंटिफिक प्रोसेस से निकालते हैं, बिकॉज द बिगेस्ट प्रॉब्लम विद द डोनेशन माइंड सेट इज दैट यू गिव व्हाट यू हैव, यू डू नॉट गिव व्हाट पीपल नीड। और ये देश की जो सबसे बड़ी चीज है और खूबसूरती है वो डाइवर्सिटी है, और उसी को हम लोगों ने बहुत मतलब मार्केट में सेल भी किया है, सारी दुनिया को बताया है कि हम बड़े डाइवर्सिफाइड कंट्री हैं, आइए। लेकिन जब डेवलपमेंट की बात होती है तो ये डाइवर्सिटी बहुत बड़ा बॉटलनेक है यदि आप अपने सॉल्यूशंस को लोकलाइज नहीं करते। तो आपको अपने इंस्टीट्यूट के आसपास ही झारखंड में ही आप यदि डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में जाएंगे तो वहाँ भी आपको डिफरेंट पहनावे नजर आएंगे, डिफरेंट खाने की चीज नजर आएंगी। कर्नाटक यदि आप जाएंगे तो कोई एक जगह होगा जो आपका रागी खाएगा और दूसरा जगह होगा जो राइस खाएगा। और डाइवर्सिटी का सबसे बड़ा एग्जांपल हमारे सदर्न स्टेट्स हैं, जस्ट टू गिव यू एन एग्जांपल, ऑल दिस 4-5 स्टेट्स उनके बॉर्डर से एक दूसरे से टचिंग है,
हर एक स्टेट में सांभर और राइस खाया जाता है, हर स्टेट के राइस अलग है और हर स्टेट में सांभर के इंग्रेडिएंट्स लगभग सेम है लेकिन टेस्ट अलग है. दैट इज वाई आई से ऑलवेज एंड ऑलवेज कि जब भी आप कोई सोल्यूशन लेके जाते हैं द सोल्यूशन हैज टू बी लोकलाइज्ड. ब्रॉड फ्रेमवर्क हो सकता है बट सोल्यूशन लोकलाइज होने चाहिए. तो हमने बहुत लोकलाइज किया. हमने मैच करना शुरू करा कि वेस्ट बंगाल में लोग क्या खाते हैं, क्या पहनते हैं, है ना. तो पंजाब का 2 मीटर का जो बड़ा चुन्नी दुपट्टा होता है वो असम की अनमेरिड गर्ल के लिए एक पूरी ड्रेस हो सकता है, रैप अराउंड हो सकता है. दिल्ली के जो पंजाबी डोमिनेटेड एरियाज हैं वहाँ से यदि आप लेडीज सूट्स कलेक्ट करते हैं तो वो हिंदुस्तान के माउंटेन्स पे काम आ सकते हैं बिकॉज वहाँ महिलाएं सूट्स पहनती हैं, और वो मुस्लिम डोमिनेटेड एरियाज में काम आ सकते हैं बिकॉज वो कलर्स बड़े चटकीले होते हैं. तो वी वेंट टू दैट डिटेल एंड वी ट्राई टू डू एज मच एज पॉसिबल कि यदि कैप्स हैं तो क्या वो उड़ीसा में यूज हो सकते हैं बिकॉज उड़िया पीपल लव टू वियर कैप्स. आई एम नॉट सेइंग दैट वी आर एबल टू मैच एवरीथिंग बट एटलीस्ट द थॉट प्रोसेस इज देयर. सो दैट्स अ सेकंड लेवल ऑफ सॉर्टिंग प्रोसेसिंग एंड ऑल. नॉट इवन अ सिंगल इंच ऑफ क्लॉथ और एनी अदर मटीरियल गोज वेस्ट. देयर आर हंड्रेड्स ऑफ बाई प्रोडक्ट्स ऑफ दैट. तो कॉटन क्लॉथ वेस्ट कॉटन क्लॉथ विल बिकम अ सैनिटरी पैड. वी वर द फर्स्ट पीपल टू टॉक अबाउट मेंस्ट्रुअल हाइजीन इन दिस कंट्री इन अ पब्लिक फोरम एंड देन वी डेवलप my pads out of old cloth. Hosiery will become undergarment. Old jeans will make a, you know, school bag which is washable, which is very easy to carry, which does not have any weight and all, and it will also create a huge amount of employment. So that's how it happened. Now the third part, and that's where I'll stop, is the most important part, because we didn't want to promote charity and we wanted to dignify the entire work. So hamara jo initiative hai, which used to be called Cloth for Work, it is called Dignity for Work abhi. So the simple concept is that you go to the villages and गांव के लोगों के साथ बैठिए और उनसे पता कीजिए कि कौन सी ऐसी चीजें हैं जो उनको बॉदर कर रही हैं. तो एक गांव कहता है कि साहब नरेगा में कहीं पे एक मेन सड़क तो बन गई बट गांव के अंदर कनेक्टिंग रोड्स नहीं है. आप यदि ईस्टर्न रीजन में जाते हैं तो पॉन्ड हैज बिकम अ वेरी बिग प्रॉब्लम बिकॉज पॉन्ड के नए पॉन्ड खोदने के बजट हैं, क्लीनिंग के बजट अब किसी किसी स्टेट में आने शुरू हुए हैं, राइट. और हर फ्लड में और गंदे हो जाते हैं बिकॉज उसमें और मलबा बह के आता है. कुछ लोग कहते हैं कि साहब हमें आंगनवाड़ी बनानी है. तो दैट्स हाउ पीपल चूज चूज एन इशू. देन विद लॉट ऑफ एफर्ट दे रियली गिव देयर लेबर देयर स्किल देयर विजडम फॉर मेनी डेज दे वर्क ऑन दैट. सो जैसे पिछले साल का यदि मैं डेटा उठाऊँ 1920 का विच विल बी रिलीज इन द नेक्स्ट फ्यू डेज, we have made almost about 500 kilometers of roads in the made or repaired 500 kilometers of roads in the country, and these are good 6 to 8 feet wide road, 100% local wisdom se banayi gayi hai. Koi IIT ka koi bhi ya bahar ka koi engineer ne jaake ye nahi bataya ki bridge kaise banna hai, kyunki main mere apne family tree mein 20 by 20 pass out, matlab last family tree jo log batate hain, there were some 20 or 22 pass outs of IIT Roorkee jo us samay Roorkee engineering college kehlata hai. और मैं मज़े लेता हूँ, अब तो उनमें से बहुत कम लोग बचे हैं, और मैं बहुतों से मज़े लेता हूँ कि भाई आप में से शायद ही किसी को ये मालूम हो कि बैम्बू का ब्रिज कैसे बनाया जाता है. और उस गांव की जो जरूरत है वो बैम्बू का ब्रिज है. और यदि आप गांव के बहुत सारे बैम्बू के ब्रिज देखेंगे जिसको चचरी बोलते हैं किस स्टेट्स में, आप ये भी देखेंगे कि कितने प्यार से वो लोग उसको डिज़ाइन करते हैं, जिसमें तट पर 3-3, 4-4 फिट की चचरी एक्स्ट्रा होती है क्योंकि उनको मालूम है कि जुलाई के महीने में पानी तट पर भी आ जाता है. आपने डिजाइन वाइज देखा होगा कि बहुत सारे ब्रिज फ्लैट नहीं होते, वो बीच में ऐसे उठे हुए होते हैं जो टिपिकल ब्रिज का डिजाइन होना चाहिए किसी भी इसमें, क्योंकि सेंटर में फ्लो हमेशा ज्यादा होता है. तो वो सारी विजडम सारी नॉलेज सबकी है. तो फॉर एग्जाम्पल एवरी सिंगल पर्सन विल गिव अ बैम्बू और टू एंड ए फ्यू डेज ऑफ लेबर, और वो डिजाइन करते हैं, वो बनाते हैं. एंड द मेंटेनेंस कॉस्ट इज वेरी लो बिकॉज यू व्हेन यू मेक इट यू मेंटेन इट बिकॉज देयर इज अ सेंस ऑफ ओनरशिप. आपने अपनी प्रॉब्लम सॉल्व की. और उस सब के बाद उनको वो एक फैमिली किट जो 18 से 25 केजी की होती है, क्लॉथ यूटेंसिल फुटवेयर अनाज वनाज जो भी हमें मिलता है, रिटेल वेस्टेज पे हम लोग बहुत काम करते हैं कंपनीज की, वो सारा मिला के उन लोगों को दिया जाता है. 2-3 चीज़ें होती हैं इसमें. एक तो डिसीजन मेकिंग लास्ट इंसान के पास पहुँच जाती है. वी विल नेवर गो टू द विलेजेस एंड से एवरी विलेज विल हैव अ रोड और वेल. द विलेज विल डिसाइड व्हाट इज नीडेड. सो वो कहेगा कि साहब सड़क जरूरी है बट उससे ज़्यादा जरूरी है कि मेरा पॉन्ड क्लीन होना चाहिए.
इसलिए वो उस पर काम करेगा, क्योंकि वो शिद्दत से काम करेगा उस पर, क्योंकि वो उसका अपना इशू है जो सॉल्व कर रहा है. तो डिसीजन मेकिंग इज 100% गॉन इन द हैंड्स ऑफ पीपल, नंबर वन. नंबर टू, गिविंग इज डिग्निफाइड. यू गिव ए ट्राउजर टू समवन से, मेरा है, वो कहेगा हाँ जी आपका है. फिर वो एक सड़क बनाता है, आप कहते हो मेरा है, वो कहेगा जी आपका होगा बट मैंने कमाया है. सो द लैंग्वेज इज चेंजिंग, द नैरेटिव इज चेंजिंग. तीसरा इंपॉर्टेंट पार्ट, बार्टर इकॉनमी रिवाइव हो गई बहुत बड़े लेवल पर. और ये बार्टर इकॉनमी दो न्यू करेंसीज के बीच में है, अर्बन वेस्टेज है, अर्बन अंडर यूटिलाइज मटीरियल है, रूरल विजडम और लेबर है. तो ये बार्टर इज बेसिकली हैपनिंग बिटवीन द रूरल विजडम एंड लेबर एंड द अर्बन मटीरियल, एंड मनी इज फॉर द लॉजिस्टिक्स ऑफ इट. सो नाउ यू हैव एडिशनल करेंसीज फॉर डेवलपमेंट. आपका पुराना सामान जूते चप्पल भी करेंसी है, राइट? और जो एक डिग्निटी है वो बहुत बड़ा इशू है जो इसमें रिवाइव हुआ है. और एक लास्ट पॉइंट ये है कि जो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी ताकत थी, जिसको आप कहते थे श्रमदान, कम्युनिटी लेबर, जो आजकल सिर्फ ओनली सम गुरु एंड बाबाज एंड रिलीजियस स्टाफ रियली गेट इट, इवन द पॉलिटिकल सिस्टम भी नहीं, मतलब वो भी पेड है बहुत जगह. आई थिंक वो जो श्रमदान है वो जिंदा हो गया. और आप जरूर लोग किट के हिसाब से काम करते हैं, मतलब किट होगा ये बात होती है, बट एक बार जिसने सड़क बना ली अपने आप, जिसने अपना तालाब साफ कर लिया, वो अगली बार अपने आप करेगा, आपको वहां जाने की जरूरत भी नहीं है. बट आई विल स्टॉप हियर. अंशु, देयर इज अ क्वेश्चन कि संतोष, the teacher Santosh Sari is one of our fellow program student. It's coming on chat. It's coming on chat, yeah. That when you start a project or work in some area, how important it is to look at the business planning model or technical expertise in the area of work? So business planning is actually the worst thing in the initial phase. Aur middle class ke logon ko to karni nahi chahiye. Kyunki jo wo aapke Excel sheet banate ho aap, नहीं मैं बताता हूँ, क्योंकि आपके आपके राइट में लेफ्ट में जो भी वो बड़ी सी फिगर दिखती है कि अपने ड्रीम पे काम करने के लिए 25 लाख रुपए चाहिए, ऑलरेडी स्टूडेंट लोन लेके बैठे हुए हो, तो वो तो आप तो उस ड्रीम की डायरेक्शन में ही नहीं जाओगे. मुझे लगता है कि वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट इज द प्रैक्टिकल प्लानिंग ऑफ ऑफ दैट, एंड ऑल्सो हाउ डू यू रियली टेक मोर एंड मोर पीपल एज अ स्टेक होल्डर, वॉट ऑल विल बी कंट्रीब्यूटेड बाई ऑल दी स्टेक होल्डर्स इन दैट. I think that's the most important aspect of doing it. So simple, if I give you a very practical example of this, तो माना हम एक ब्रिज बनाने की बात करते हैं गाँव में. तो पहला बात है कि गाँव के लोग डिसाइड करेंगे कि ब्रिज बनना है, हमें तो नहीं पता कि वहाँ ब्रिज बनना है, right? उनको पता है कि ब्रिज बनना है. उसके बाद ये प्लानिंग होगी कि भाई इसमें कौन कौन लोग हैं जो शामिल होंगे. Who are the people who can make those, who can weave the bamboo? Who are the people who will arrange for the bamboo? और यदि अपने गांव में नहीं है तो बैम्बू कहाँ से आएगा? कॉन्ट्रीब्यूटरी होगा तो हर एक इंसान एक या दो बैम्बू देगा, और यदि नहीं दे पाएगा तो वो उसका पैसा देगा जिससे पास के गांव से आ सके. Then the village people will say कि साहब हमारे गांव में चचरी बनाना हमको आता है, we can weave the bamboo, but we don't know इसको बांधा कैसे जाता है, but बाजू के गांव में कोई बंदा है जो इसको करता है, वो अच्छी तरीके से जानता है. That is where the village will reach out to that particular group, और उनको हम लोग लेके आएंगे करने के लिए, और सब कुछ voluntarily होगा. सबको जो मिलेगा वो सिर्फ वो किट मिलेगी, पैसे का ट्रांजेक्शन हम लोग नहीं करेंगे. और इन मोस्ट ऑफ द एक्टिविटीज वी हैव बीन एबल टू डू इट वेरी वेल, जस्ट दैट वी एक्चुअली जो आज की डेट में एक बड़ा बज वर्ड है जिसको आप ओपन सोर्सिंग कहते हैं, तो आई थिंक ऑल अवर वर्क आर लिटरली ओपन सोर्स्ड. ये ऐसा नहीं है कि चार लोगों का कोई एक एक ग्रुप करेगा. और डिजाइन वाइज हमने बहुत सारी जगह पे पंचायतों को इनिशियल फेज में दूर रखा है, क्योंकि पंचायत का मतलब ये होता है कि इट इज ऑल्सो एब्सोल्युटली पॉलिटिकल बॉडी एज ऑफ नाउ जो हुआ है. तो उसमें फिर वही दो चार पांच लोगों का ग्रुप डिसीजन मेकिंग में आ जाता है, दो चार पांच लोगों का ग्रुप उसके हर प्रोसेस में शामिल हो जाता है. उससे ज्यादा हम लोगों की जो सक्सेस रही है वो लोकल ग्रास रूट इंस्टीट्यूशंस के साथ में रही है, या स्कूल के कुछ टीचर्स के साथ में रही है जो अपने आप में ओपिनियन लीडर हैं कहीं ना कहीं पर, या एसएचजी ग्रुप्स के साथ में रही है.
जो ओपिनियन लीडर है जिनकी कोई सुन भी लेता है या आशा वर्कर के साथ में रही है दैट वे. तो वी डोंट डू वेरी एक्सटेंसिव प्लानिंग ऑफ इट. अ लॉट ऑफ इट रियली हैपेंस व्हेन यू आर देयर ऑन द प्रोसेस. बिकॉज मुझे लगता है कि बहुत सारा समय हम लोगों का कागजों में प्लानिंग पे चला जाता है, बट यदि आप वहीं बैठते हैं तो बात अलग होती है. और एक और लेसन है संतोष, इसमें जो आपका सवाल है, मैं शुरू से जिसको मैंने खुद भी किया है बहुत, मैं अपनी टीम को हमेशा से कहता आया हूँ कि जब आप 9 to 5 या 10 to 5 या 10 to 6 किसी गांव में जाते हैं, देन यू अंडरस्टैंड द प्रैक्टिकल पार्ट ऑफ समथिंग. बट वेन यू रिमेन देयर फ्रॉम 6 to 6 और 6 to 10, आई एम टॉकिंग अबाउट द नाइट, दैट्स वेयर यू अंडरस्टैंड द इमोशनल पार्ट ऑफ इट. जिस दिन आपने साथ में बैठ के खाना खा लिया, जिस दिन आपने अपने लिए अलग से टॉयलेट डिमांड नहीं किया, जिस दिन आपने हैंडपंप का पानी पी लिया, आप समझ लीजिए कि आप गांव के हैं और गांव आपका है. आप में से बहुत सारे लोगों ने एक करके देखा होगा, आई एम प्रीटी श्योर. नहीं किया है तो एक बार करके देख लीजिएगा, एक रात गांव में बिताइएगा, और उसके बाद आपको वहां कौन ओपिनियन लीडर है, कौन पॉलिटिकली सेंसिटिव है, क्या कम्युनिटी के डायनेमिक्स हैं, क्या इकोनॉमिक डायनेमिक्स हैं, एक रात की बातचीत में आपका सब कुछ निकल के आता है. आपको एटलीस्ट ये पता लग जाता है कि किस इंसान से बात नहीं करनी है और कौन सी चीज इस गांव में नहीं करनी है टू स्टार्ट. एंड दैट्स व्हाट टू बी ऑनेस्ट माय टीम हैज सर्टेनली डन. सो एक सुरभि का क्वेश्चन था कि हाउ डू यू लुक एट द एनएसएस सर्विस व्हिच मेनी स्टूडेंट्स गो थ्रू. NSS सर्विस इज अंडर यूटिलाइज, ग्रॉसली अंडर यूटिलाइज, क्योंकि ऐसा होता है कि बहुत सारी चीज़ों में जब एक सर्टिफिकेट मोटिवेशन बन जाता है तो वो क्वालिटी नहीं रहती है. मैं ये मान के चलता हूँ, जो भी हमारा एक्सपीरियंस रहा है, कि देर आर इनफ मोटिवेटेड पीपल ऑल्सो इन NSS. इफ वी डिज़ाइन इट इन ए डिसेंट वे, इफ वी रिमूव इट फ्रॉम द ब्यूरोक्रेटिक decision making in the colleges and listen to the students also and make them a part of the community in a much greater, deeper way, I think it can be utilized in a much better way. Abhi nahi hai, abhi main ye nahi kahunga ki jitna bada wo institution hai ya jitni uski human power hai uske hisab se wo bahut massively underutilized. But jab aapka mandate hai kuch karne ka और जब आपने उसमें साइन अप भी कर लिया है और आपका एक पूरा इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए, तो यदि हम शिद्दत से करें, दिल से करें, तो बहुत सारा काम किया जा सकता है उसमें. Okay, so there is this question which I'm sure you have answered many times, but that we have taken loan. आपने 25 लाख लोन ले लिया है. देखिए ऐसा है कि बस मेरी एक ही रिक्वेस्ट है आपसे, रिक्वेस्ट मानिए या जो मर्जी मानिए, एक साल अपने को एक्सप्लोर करने में लगाइए. मुझे ऐसा लगता है कि मोस्ट ऑफ द बैंक्स विल लिसन टू यू, और यदि नहीं भी सुनेंगे तो आपका कौन सा कोलैटरल है जो उठा के ले जाएंगे, यदि बदमाशी भी करेंगे तो, ये बताइए. तो जो मेरा अपना मानना ये जरूर है कि ठीक है, आपके ऊपर पीयर प्रेशर था, अपना प्रेशर था, यू कांट ऑलवेज एंड ऑलवेज पुट एवरी बैड थिंग ऑन द पीयर प्रेशर ऑल्सो. अ लॉट ऑफ प्रेशर इज समथिंग जो हम खुद में बिल्ड करते हैं अपने ड्रीम्स की वजह से, कुछ सक्सेस स्टोरीज की वजह से, कुछ सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स या बिजनेस के लोगों को देख के हम मोटिवेटेड हो जाते हैं, हमें लगता है अगले बिल गेट्स हम ही होंगे. तो हमारा सेल्फ प्रेशर भी बहुत ज़्यादा होता है. मैं सिर्फ एक ही बात हमेशा से कहता हूँ कि इसको गैप ईयर मत बोलिए, क्योंकि गैप बहुत अनफॉर्चुनेटली गैप हमेशा नेगेटिव की तरह से देखा जाता है. बट एक साल है जो आपका अपना एक्सप्लोरेशन का साल है. आप यदि XLRI से निकलते भी हैं और आप कैंपस में सेलेक्ट भी होते हैं, नहीं होते हैं, वो तो मुझे नहीं पता चेन डायनेमिक्स में क्या होगा और कितना समय लगेगा. इट्स एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट टू गिव एटलीस्ट एन ईयर टू योरसेल्फ टू रियली फाइंड आउट अबाउट योरसेल्फ कि आप हैं कौन. ऐसा नहीं है कि XLRI से या कहीं से भी MBA करके आप अच्छे सिंगर नहीं बन सकते. ऐसा नहीं है कि आप अच्छे पेंटर नहीं बन सकते. ऐसा नहीं है कि आप सोशल सेक्टर में कुछ अच्छा काम नहीं कर सकते. सोशल सेक्टर सिर्फ ऐसे लोगों के लिए नहीं है
जिनको नौकरी कहीं और नहीं मिलती, जो कि परसेप्शंस हैं मार्केट के, एंड इट्स नॉट अबाउट जस्ट वन सेक्टर. मेरा बस यही है कि आप 25 लाख रुपए जरूर पे कीजिएगा, बट उसको एक साल के लिए थोड़ा सा कोशिशें करके, बात करके, बदमाशी करके, जैसे जैसे एक साल के लिए उस प्रेशर से निकल आइए, अगले साल देखिएगा उसको करने का. और ये पॉसिबल है, ये बहुत सारे लोगों ने किया है, ऐसा नहीं है कि लोग करते नहीं. एक बात ध्यान रखिएगा, मेरा अपना बहुत सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि लॉजिक मोस्टली इज समथिंग विच यू, व्हेन यू डोंट वांट टू डू समथिंग देन यू फाइंड अ लॉजिक. सो लॉजिक इज लार्जली फॉर नॉट डूइंग समथिंग. डूअर्स नेवर लुक फॉर अ लॉजिक. तो यदि करना है तो करना है, यदि एक साल का गैप लेना है तो लीजिए. There was another question which Nitin and somebody else also earlier had asked, which was in terms of the local, you know, the kind of work which you are doing, which is the development work, overlaps with the other vested, you know, interest or the political agencies over there, which may be panchayat, which may be the political parties or MLAs or so. Does does GOONJ face any problems with them? For example, much of the work which you are doing would also fall into NAREGA. यार आप दो चार घंटे अपनी गाड़ी लेके निकल जाओ सड़कों पे तो ही आपको चार प्रॉब्लम फेस होती हैं आपकी. कहीं सड़क टूटी भी होती है, कहीं पुलिस वाला चलान करता है, कोई हॉन्क करता है. मतलब लाइफ इज नॉट दैट सिंपल. तो आप ये मत सोचिए कि 25-26 स्टेट में हम यदि इतना डीप रूटेड काम करेंगे, इतने डिफरेंट लैंग्वेजेस में, डिफरेंट पॉलिटिकल सिस्टम्स में, तो कोई प्रॉब्लम फेस नहीं होगी. बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं फॉर श्योर. और आज की डेट में पहले हम लोग नहीं थे, बट नाउ वी हैव ऑल्सो बिकम ए थ्रेट टू दी कॉन्ट्रैक्टर लॉबीज एंड दैट पंचायती माफिया एंड द पोलिटिकल माफिया इन वेरियस प्लेसेस. बिकॉज बहुत सारे पोलिटिकल सिस्टम का हमेशा से ये बात रही है कि उनकी जो पूरे वोटिंग का मैकेनिज्म है वो वादों पर होता है, वो काम पर नहीं होता. तो इसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि प्रॉब्लम को लिंगर ऑन किया जाए और एकदम से सॉल्व ना किया जाए. उसी प्रॉब्लम के लिंगर ऑन में भी एमपी, एमएलए और काउंसिलर के इलेक्शंस निमट जाने चाहिए. और जब तक वो निमटते हैं, नया दोबारा से इलेक्शन का दौर आ जाता है. दूसरी फिर कॉन्ट्रैक्टर लॉबी है. तो जब तक हम छोटे छोटे काम करते थे, झाड़ी काटते थे, नालियाँ साफ करते थे, पुश्ते रिपेयर करते थे इनिशियल फेज में आज से 10-15 साल पहले, तब तो ठीक था. बट यदि आप 500 किलोमीटर सड़कों के रिपेयर की बात करेंगे तो उस पर तो आधे से ज़्यादा चीज़ें तो ऑलरेडी किसी ना किसी स्कीम में होंगी या कॉन्वर्सेशंस में होंगी. तो कॉन्ट्रैक्टर लॉबी भी हमसे बड़ी नाराज है आज की डेट में, विच इज फाइन. सो बी आई थिंक हाउ डू यू डील विद दैट. तो प्रोफ, आई थिंक यू मस्ट हैव आल्सो एक्सपीरियंस की जो सबसे बड़ी ताकत होती है आपकी इन सारी जगह पे, वो जनता होती है. इफ यू आर बाय हार्ट, इफ यू आर इन टच विद द लोकल पीपल, देन लोकल पीपल स्टैंड फॉर यू. देर आर एनफ एग्जाम्पल्स इन अवर लाइफ वेयर if an opinion leader created a problem in the village, हम लोग बहुत शांति से उस गांव से हट जाते हैं, मतलब और उस गांव के दोनों तरफ काम करते हैं. तो जब वो इम्पैक्ट नज़र आने लगता है, तब इस गांव के लोग आते हैं, तब आपसे कहते हैं कि भाई ये जो आपने तो यहाँ पे ये करा वो करा, उस गांव में ऐसा हुआ, हमारे यहाँ नहीं हुआ. तो तब आप हमेशा आप then you can actually name the person and say कि भाई that person is stopping us, हम तो आए थे गाँव में, आप लोग उसको डील करो. तो These are the people who go there and deal with that person. तो मैं ये मान के चलता हूँ कि, और ये मैं हमेशा कहता हूँ कि ये सारे जो काम हैं, these are literally like a war. And war you never win with the weapons, war you win with the strategy. तो एक solution नहीं है. तभी मैं कह रहा हूँ कि localized होना पड़ेगा. आपका जो solution बिहार में चल जाएगा वो शायद कर्नाटका में नहीं चलेगा, जो कर्नाटका में चल जाएगा वो शायद आंध्रा में ही नहीं चलेगा या उस तालुके में नहीं चलेगा. तो वो टीम को डायनेमिकली सोचना पड़ेगा. और एक एग्जांपल मैं आपको बहुत घरेलू एग्जांपल देता हूँ, जो क्योंकि टीम से बातें होती हैं इसलिए मैं बोलता हूँ. मैं कहता हूँ ये कुछ ऐसा है कि आपको शादी करनी है अपनी गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड से, और करनी ही है, मतलब वो तो पक्का कीड़ा है कि करनी है कुछ भी हो जाए, बट आपके मम्मी पापा नहीं मान रहे, राइट? तो व्हाट डू यू डू? You actually start looking for a good connect with your father. कि यार ये मेरी बुआ है जिनकी मेरी पापा से बड़ी पड़ती है,
So I have to reach through my bua. And for taking care of my, you know, mummy, I have to go to my mausi or my nani ji. Or wo bhi is time mein hit karna hai. You know, I have to really go on their marriage anniversary and then talk about it. So all these are strategies and these are not wrong. So, ये बहुत सिंपल सा एग्जांपल है कि आप द मिशन हैज टू बी दैट यदि हम एक गांव में घुसे हैं तो हम वहां से निकलेंगे नहीं. हाउ डू यू सेलेक्ट द विलेजेस? वैसे तो मतलब इस देश में कमी है ही नहीं. आप अपने जिस जगह पे रह रहे हैं उससे 20 किलोमीटर भी इधर उधर जाते हैं तो आपको समझ आना शुरू हो जाता है. तो एक तो जब हम एक एरिया में जाते हैं तो वी ऑलवेज चूज क्लस्टर्स बिकॉज दैट बिकम्स वेरी इकोनॉमिक एंड बिकॉज ऑफ द वर्ड ऑफ माउथ. आपको बहुत मेहनत नहीं करनी पड़ती, वो सारे कॉन्सेप्ट्स मार्केट में अपने आप जाने लगते हैं. तो एक तो ये रहता है कि जितने डिजास्टर हिट या डिजास्टर प्रोन एरियाज हैं वहां पर भी स्प्रेड वेरी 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 बिग ऑलवेज. दूसरा, एवरी ईयर वी सिट टुगेदर एंड वी चूज सम मोर स्टेट्स जहां पर हमको डीपर काम करना है. और उन स्टेट्स में भी हम लोग ये चूज करते हैं कि कौन से एरियाज ऐसे हैं वेयर वी नीड टू रीच आउट मोर बिकॉज वो ज्यादा वल्नरेबल areas. So that's how we do it. And in addition to that, because we work with hundreds of partners, so the villages are also chosen by the partners. Economic distress or disaster prone area or tribal belts, ये कुछ ऐसे areas हैं जो हम लोगों की अपनी choice है. And then the other part is that one of the theory of GOONJ also is that you go to the last area, last village, and then try to come back. तो यू विल फाइंड अस रीचिंग इवन प्लेसेस लाइक माना जो उत्तराखंड में है जो आपको मोस्टली माइलस्टोन में मिलता है. तो आप हमको लार्जली चाहे वो बंगाल का बॉर्डर हो चाहे वो नेपाल का बॉर्डर हो आप हमको या स्टेट्स के बॉर्डर हो यू विल फाइंड अस देयर इन दोज रिमोट एरिया. और वहां तो देयर इज नो एंड टू वर्क. एक और क्वेश्चन था श्रवणी का. श्रवणी इज our alumnus ISE key from 2016-18. Am I right, Shravani? If I remember correctly. She graduated about a couple of years back, which was about ki jo local innovations, grassroots pe hain. I mean, how can they be scaled up at a larger level? It may not be the same bridge, but I mean, the bridges are being made. Now, that is an innovation or the work which you are doing. How can it become a part of the policies? पॉलिसीज का तो देखिए मुझे नहीं पता, बट हाँ अब आप यदि कुछ चीज़ें आप देख रहे हैं तो जैसे रिसेंटली कुछ गवर्नमेंट्स ने पॉन्ड क्लीनिंग को एक हिस्सा बनाया है अपने अपने काम का. और वो असर इस चीज़ का ही है कि कई इंस्टीट्यूशंस लगातार उस काम में लगे रहे और प्रैक्टिकली उसको करते रहे. मतलब मेरा मानना यह है कि इस देश में आपको एक तो एविडेंस क्रिएट करने हैं, बिना उसके काम नहीं होगा, सिर्फ कागजों पे काम नहीं होता. एटलीस्ट हम जैसे लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम एविडेंस क्रिएट करें. दूसरा बात यह है कि वी ब्रिंग पीपल टू विजिट दोस प्लेसेस. तो यदि आप एक गांव में काम करते हैं तो बहुत ज़रूरी है कि पास के गांव के लोग उस जगह को विजिट करें या इस गाँव के लोग उस गाँव में विजिट करें. तो वो चिंगारी की तरह से मतलब स्केल अप होता है. जितनी भी चीज़ें स्केल अप होती हैं वर्ड ऑफ माउथ, जो आपने स्पेशली मैं विलेज इकोनॉमी के बारे में बोल सकता हूँ कि वो जो गांव के बारे में बोला जाता था कि गांव में खबर आपकी तरह फैलती है, वो लिटरली वही तरीका है इसको स्केल अप करने का. और एक और बात यह है कि आज की डेट में स्पेशली विद दिस न्यू जूम वर्ल्ड और वेब वर्ल्ड इट इज मच ईजियर. तो जितनी ज़्यादा से ज़्यादा स्टोरीज आप शेयर कर सकते हैं वो स्टोरीज शेयर कीजिए फॉर स्केलिंग इट अप. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट इज नॉट टू शेयर द स्टोरी ऑफ द रिजल्ट बट वी शेयर द स्टोरी ऑफ द हाउ पार्ट ऑफ इट इन द सिंपल वे. अनफॉर्चुनेटली हमें सभी लोग अभी हम उस तरह के लोग हैं जो हम एक कोई ऑर्गेनाइजेशन रन कर रहे हैं या एक ग्रुप ऑफ पीपल रन कर रहे हैं, हमने एक बच्चे को हार्वर्ड पहुँचा दिया तो हम जिंदगी भर उसके गाने गाते रहते हैं. तो मैं तो बल्कि उसके खिलाफ ही रहता हूँ. मैं कहता हूँ भाई एक बच्चे को हार्वर्ड पहुँचाने की जगह तुम 100 बच्चों को ढंग के स्कूल में पहुँचा दो उसी कॉस्ट में. बट देन इट्स एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट पार्ट कि आप उसमें हाउ पार्ट को शेयर करें और उसमें भी हाउ पार्ट में कम्युनिटी ने क्या किया उसको शेयर करें. आपने क्या किया उससे नहीं स्केल अप होती चीज़ें. आपकी हिम्मत तभी बनती है जब आपको ये समझ आता है कि सामने वाला
उसमें कैसे स्टेक होल्डर बनेगा. वी ट्राई टू डू इट एज मच एज पॉसिबल. आपने इफ यू गो थ्रू सोशल मीडिया ऑफ गूंज, वी ट्राई टू डू द स्टोरी इन अ वे कि वी ऑल्सो अंडरस्टैंड द प्रोसेस पार्ट ऑफ इट. The story of change, I have seen that. So there is this question from Mr. Parida who actually had come for the first or second in CSE. Achha. From JSLPS. So, kahi tha ki would GOONJ be open to partner with JSLPS, which is the local, Jharkhand's livelihood mission? So absolutely. There's 100%. Kyunki, हम लोगों का जो सारा काम जो भी टू बी ऑनेस्ट स्केल अप हुआ है उसका सारा क्रेडिट इन पार्टनरशिप्स को जाता है और शायद हमारे को सिर्फ क्रेडिट इतना जाता है कि हमने बहुत इनिशियल फेज में वो एरोगेंस छोड़ दी थी. ऐसा नहीं थी कि हमें नहीं थी, बट हमें बहुत इनिशियल फेज में छोड़ दी थी कि भाई हम सब कुछ जानते हैं. तो यदि आप इफ़ यू गो टू महाराष्ट्र और इफ़ यू गो टू बिहार और इफ़ यू गो टू उड़ीसा इस दीदी the knowledge जो local grassroots institutions के पास में है या जो local वहाँ काम करते हैं उसका 10% भी हम लोगों के पास में नहीं है. They understand the dynamics, the geography, the topography, the geography, everything much better. So we'll be more than happy to really say take this forward in terms of conversation. There is a proper big partnership team of GOONJ which will take it forward immediately. अभी हमने केरला में किया है जो वहाँ का जो पूरा एक कुटुम्बश्री करके जो पूरा बहुत बड़ा इनिशिएटिव है ऑफ एसएचजीज एंड ऑल. सो वी लिटरली आर हैविंग अ लॉट ऑफ वर्क टुगेदर स्पेशली विद द वुमेन हु आर ए पार्ट ऑफ कुटुम्बश्री. तो उसमें कुटुम्बश्री का इन्वॉल्वमेंट सिर्फ ये रहा कि क्योंकि वो महिला सब कुटुम्बश्री के प्रोसेस से निकल चुकी थी एंड कुटुम्बश्री इज नॉट नाउ डज नॉट हैव दैट काइंड ऑफ रिसोर्स कि वो सब महिलाओं के लिए कुछ कर सके. So that is where we got into it, and the large part of the production which is happening there of right now Sujini Asan, mask, pad, and all that is actually happening in those. So I think inka bhi jo wo question tha, because he said to scale up with the women of SHGs and village organizations and CLFs federations and including that. Certainly, we should explore it for sure. That's great. So, अच्छा एक मेरे कुछ questions थे जो maybe now I can ask. I'm talking more in terms of where GOONJ will be is likely to move in the future, because with this pandemic I'm talking more in that context ki iska asar to overnight jaane wala nahi hai. Precedence, well, historically I've also seen people like, I think first time when GOONJ went into disaster area was somewhere, I think Kosi River ka tha ya usse kuch pehle ka tha, 2005, usse pehle nahi tha. But now it, with more climate emergencies, I think large part of GOONJ also keeps working in those areas. So, do you see a possibility of, because of the impact of pandemic, change in the direction of GOONJ? So, Prof, direction to change nahi hogi because humne very soon in this work, we have done almost like this time more than 3 million kgs of ration itself, jo humne kabhi nahi kara. We have purchased about 1.7 lakh kgs of vegetables from the farmers directly. So, matlab hum log पुराने कपड़े के लिए जाने जाते थे, बट हमारी टीम ने कभी इतनी सारी सब्जियां नहीं खरीदी लाइफ में कुंटल्स में या लाइवलीहुड पे जिस लेवल पे हम लोग जितना डीप काम कर रहे हैं वो हमने नहीं किया था पहले. तो आई थिंक वन ऑफ द थिंग विच वी डिड इन द फर्स्ट 3 days ऑफ अनाउंसमेंट रादर बिफोर दैट टू बी ऑनेस्ट लॉकडाउन वाली चीज से कि हमने कहा कि हमें अपने जो भी 20 साल में हमने करा है वो बहुत सारे सिस्टम्स और प्रोसेसेस हमको बदलने होंगे. So maybe for the timing, the hub and spoke model will not work, or the hub and spoke model will work, but hub cannot be created in a big city now. Hub has to be created in one of the localized area. So gaon se sabjiyan khareed ke ek hub banegi aur fir wahan se niklega. Kyunki human touch minimum karna hai, logistics hai nahi. Main initial phase ki baat kar raha hu COVID ki. Aur
और आपके लोग भी बाहर नहीं निकल रहे हैं और सामान भी अवेलेबल नहीं है, ट्रांसपोर्ट नहीं है, तो एंड एंड आई थिंक द मोमेंट वी रीइनोवेटेड री यू नो स्टार्टेड रीथिंकिंग अबाउट द वर्क इट वर्क्ड. तो हमने प्रोसेस को दोबारा से देखा बट हमने डिग्निटी फॉर वर्क को चेंज नहीं करा. हमने किट के कॉन्टेंट को चेंज किया बट किट मॉडल को चेंज नहीं करा. ऐसा नहीं कि लूज सामान बांटना शुरू कर दिया हो. किट की कोडिंग को चेंज नहीं करा. किट की ट्रैकिंग को, रिपोर्टिंग को, फॉर्मेट को चेंज किया बट रिपोर्टिंग रही. हमने इमीडिएटली डिग्निटी फॉर वर्क नहीं करा बट कॉन्वर्सेशन की कि भाई इसको उधार मान के चलना, महीने भर बाद, दो महीने बाद जब हो जाए तब काम करेंगे एंड इट इज वर्किंग नाउ. हाँ, ये जरूर है कि बहुत चैलेंजिंग टाइम है हम लोगों के लिए फॉर श्योर, क्योंकि आपने एक क्या किया कि 20-21 साल में आपने यू लिटरली लेड पाइपलाइन इन द कंट्री. जैसे लोगों ने, टेलीकॉम वालों ने ऑप्टिकल फाइबर बिछाए होंगे एंड नाउ दे आर यूजिंग इट फॉर मल्टीपल पर्पसेस. वी हैव ऑल्सो लेड दोज पाइपलाइंस अक्रॉस द कंट्री ऑफ रिलेशनशिप, लॉजिस्टिक्स, नो हाउ, कौन से एरिया में क्या चाहिए, कैसे कम्युनिटी ऑपरेट करती है, क्या नहीं चाहिए. वो कोई हम लोगों ने 22-23 स्टेट में वो पूरी पाइपलाइन लेड की, इंक्लूडिंग द पार्टनरशिप, इंक्लूडिंग मतलब हम तो बहुत बार कह ही रहे हैं लोगों को कि यू शुड एक्सप्लॉइट दिस यू नो एंटायर पाइपलाइन, क्योंकि हम कम से कम कई सौ गाँव में तो हम आपको ये भी बता सकते हैं कि गाँव से कितनी दूरी पर आपको अच्छा समोसा या लिट्टी मिलेगी या बड़ा मिलेगा या 250 रुपये में अभी भी कमरा कहाँ मिलेगा, क्योंकि 100 अभी भी ऑपरेटिंग. तो इट बिकेम अ वेरी चैलेंजिंग पार्ट ऑफ बिकॉज टू कैटर टू द एंटायर नेटवर्क इन वन गो, प्रैक्टिकली, फिजिकली, ट्रांसपोर्ट वाइज, मटीरियल वाइज, मनी वाइज, एंड दैट टू इन सर्कमस्टांसेस व्हेन ऑलमोस्ट एवरी सिंगल पर्सन हैज नीड्स. सो इट बिकेम वेरी चैलेंजिंग फॉर अस. तो हम लोगों का जो एनुअल बजट होता है, मतलब जो हमारी बैलेंस शीट होती है, वो लिटरली पिछले 5 महीनों में खर्च हो चुका है. So now, एक क्वेश्चन पहले था अबाउट विच आई मिस्ड, वाज अबाउट फंडरेजिंग. दैट फंडरेजिंग तो मुझे लगता है कि अब इस बार तो एक तो नेशनल डिजास्टर था, दूसरा बहुत सारा मनी गवर्नमेंट फंड्स में चला गया और बहुत सारे ऐसी जगह पे लोगों का पैसा खर्च हुआ है जो अल्टीमेटली गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी. मतलब किसी हॉस्पिटल के में मशीन खरीदना या पीपीई किट देना किसी भी हाल में किसी सिविलियन मतलब सिविल सोसाइटी का काम नहीं होना चाहिए था. तो वो सारा उधर चला गया. बट आई थिंक विद अवर ट्रैक रिकॉर्ड ऑफ डीलिंग विद द डिजास्टर्स एंड पीपल नोइंग द स्ट्रेंथ ऑफ अवर नेटवर्क, वी डिड ओके इन रेजिंग मनी. एंड लॉट ऑफ दिस मनी एक्चुअली केम फ्रॉम द न्यू पीपल. बहुत सारे नए लोगों ने भी इस बार दिया. बट हाँ, ये सच है कि जितना हमारे पास एक सिंगल डिजास्टर में पैसा आता था, लगभग उतना या उससे कुछ मे बी डबल ऑफ दैट यू कैन से दैट केम इन दिस डिजास्टर टू अस, विच इज एक्चुअली टू बी ऑनेस्ट वेरी वेरी लेस, बिकॉज आप एक पैन इंडिया वेरी डीप डिजास्टर की बात कर रहे हैं. तो चैलेंजिंग है और अगले साल और चैलेंजिंग होने वाला है, बिकॉज बहुत सारा CSR का पैसा अब और इन सब चीज में लग गया है, या CSR विल नॉट बी एबल टू गिव लॉट ऑफ मनी नेक्स्ट ईयर बिकॉज दिस ईयर प्रॉफिट्स आर नॉट देयर विद लॉट ऑफ कंपनीज. इंडिविजुअल्स की भी गिविंग कैपेसिटीज लो हुई हैं या एग्जॉस्ट हो गई हैं, बिकॉज उन लोगों ने भी ऐसा नहीं, आई थिंक इंडिविजुअल्स हैव डन अ ट्रेमेंडस जॉब इन दिस पार्ट, एवरेज सिटीजन ऑफ दिस कंट्री वो भी एग्जॉस्ट हो गई है. तो नेक्स्ट ईयर चैलेंजिंग होने वाला है. तो अभी सोचेंगे, अभी हमारा बहुत सिंपल सी बात थी, टीम को बहुत क्लियर इंडिकेशन था, डायरेक्शन थी कि बॉस सारा पैसा जो रेज हुआ है यदि 3 महीने में भी खर्च हो जाए तो होने दो, बिकॉज सस्टेनेंस तभी होगा जब सर्वाइवल होगा. तो एज एन इंस्टीट्यूशन इट इज एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू मेक श्योर दैट पीपल सर्वाइव हमारे एटलीस्ट टाइम में. उसके बाद वो सस्टेन होगा कैसे होगा वो सेकेंड लेवल पर सोचेंगे. तो हमने इनिशियल फेज में कोई बिजनेस प्लान नहीं बनाई थी, सिर्फ एक सर्वाइवल प्लान बनाई थी. अब बनाएंगे बैठ के, क्योंकि अब सस्टेन भी करना है और ग्रो भी करना है. एंड वन अदर क्वेश्चन व्हिच आई हैड वाज कि लाइक एंड आई नो
how much you feel and how much you have thought about and how much you know about the migrant issue, right? So, I mean, one part, of course, is that they went back. The other part is that along with them, they also took a lot of skills with them. I mean, these were normally, jo migrant kehte hain, to hum log unskilled labor sochte hain, but usme kafi skilled log the. Aur usme se kai log wapas nahi aa payenge because absorption capacity of urban economy is would not pick up. To agar aana bhi chahe to jobs unko waise nahi milengi. Would GOONJ be working on these issues? तो देखिए हम तो कर रहे हैं, हम तो बहुत extensively काम कर रहे हैं क्योंकि हम हमारा the all concept of वापसी the initiative which we run उसका बहुत simple सा है. मैं I think I'll share it with you कि मैं आज सुबह भी इसको एक session में share कर रहा था कि जैसे आपके जो गांव हैं उसमें एक गांव में suppose 200 300 400 families हैं roughly. So even if you have 200 families you have or 400 families you have about 100 bicycles. 100 cycle है वहाँ. 100 cycle का मतलब 200 tire है. अभी क्या है कि 200 टायर के रिपेयर या पंक्चर होने के लिए उसको 5-6 किलोमीटर जाना पड़ता है. तो जब तक वो पंक्चर लगवाने जाता है उसके ट्यूब के साथ साथ टायर भी बर्बाद हो जाता है, जो हम लोगों के स्कूटर्स में हुआ करता था पहले, गाड़ियों में भी होता था. नाउ सो देयर इज एन अपॉर्चुनिटी कि बाजू में एक पंक्चर की दुकान खोल दी जाए. जिस दिन पंक्चर की दुकान खुलेगी उसके बाजू में कोई नाई आके खुल जाएगा, फिर एक चाय वाला हो जाएगा, एक छोटा सा मार्केट बन जाएगा. दूसरा, गाँव में ऐसा नहीं है, गांव में हमेशा बहुत स्किल्ड लोग हैं. ये तो टू बी ऑनेस्ट इस देश की बेवकूफ़ी है कि उसने फार्मिंग को अनस्किल्ड बोला और उस सेम फार्मर को उठा के आप यहाँ पे लाते हो और उसको प्लम्बर बना देते हो फिर कहते हो ये स्किल्ड है. ये तो हम लोगों के मतलब एक गलत सोच है, बिल्कुल तुच्छी सोच है यदि आप कहो. हमने वो जो लोग वहाँ पर हैं उनकी स्किल को कभी ध्यान ही नहीं दिया. अरे वो घर अपने खुद बनाते हैं, जो हमारी बिरला कुट्टी से नहीं रुकता वो उनका फूस से घर रुक जाता है और पानी नहीं बहता उनके घरों के अंदर, पानी नहीं आता. वो तो बाढ़ आ जाए तो घर बह जाता है बट टपकता नहीं है, घास फूस से बनाते हैं वो लोग. और हम लोग दुनिया भर के व्हाइट सीमेंट और पुटियां लगाते रहते हैं तब भी लीक कर जाता है हर बरसात में. एक टंकी ऊपर लीक हो जाए तो हमारे ड्राइंग रूम में आ जाता है पानी. सेम बंदा यहाँ आके हमारे सारे काम करता है, प्लम्बिंग करता है नो. और आप इस देश के 99% लोग, मतलब मैं तो डेटा वाला इंसान नहीं हूँ तो मेरा डेटा गलत हो सकता है, मैं प्रैक्टिकली बात कर रहा हूँ. एटलीस्ट जिन लोगों के साथ मैंने पर्सनली अपनी लाइफ में डील करा है, जितने भी इलेक्ट्रिशियन और प्लम्बर हैं उनकी कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं हुई है, जो हमारे घरों में आके काम करके जाते हैं और तब भी हमारे घर की पूरी वायरिंग करके चले जाते हैं. ये वहीं से उठ के आते हैं और बिना किसी स्किल ट्रेनिंग के 5-10 दिन किसी के साथ में रहते हैं, उस्ताद के साथ में, जिसको वो उस्ताद बोलते हैं, और सीख के काम करना शुरू करते हैं. तो मैं ये कह रहा हूँ कि इस समय जो टैलेंट वहाँ चला गया है वो एडिशनल टैलेंट है and we should certainly make use of it. तो यदि आपको गांव में पहले स्कूल में टाइल लगाने की इच्छा थी और आपको नहीं मिल रहा था बंदा, आज वहां पर है. आज अकाउंटेंट भी है, सॉफ्टवेयर का बंदा भी है, फोटोकॉपी मशीन वाला भी है. भाई हमने अनस्किल्ड को मजदूर बोल दिया ना, बट अनस्किल्ड मजदूर नहीं है सिर्फ, हर तरह वो सॉरी माइग्रेंट को मजदूर बोल दिया बट माइग्रेंट सिर्फ मजदूर नहीं है, माइग्रेंट हर तरह के लोग हैं जो वापस गए. तो द ओनली इशू in this entire process is that 40-50 of us are attending this session. None of us even today, or most of us even today, want to spend money in the villages. हम लोग सब गांव शहर में खाने की किट बांटना चाहते हैं, बच्चों के स्कूल पेंट करना चाहते हैं, बर्थडे पे केक बांटना चाहते हैं, टॉफी बांटना चाहते हैं. हम गांव की इकोनॉमी में पैसा लगाना ही नहीं चाहते. ये एक मौका है जब हम में से हर एक इंसान यदि आज यहाँ बैठा है और यदि 40 लोग भी ये कहें कि मुझे 1-1 लाख रुपए रेस करने हैं, बहुत बड़ा टारगेट नहीं है, अपने रिश्तेदारों से और दोस्तों से मिलकर 1 लाख रुपए रेस हो जाएगा. और 40 लाख रुपीज 50 लाख रुपीज गोज इन द विलेज इकॉनमी. 10-10 हजार रुपए में लोगों के धंधे खड़े किए जा सकते हैं, 6-6 हजार रुपए में खड़े किए जा सकते हैं. हम तो वापसी में करते हैं, आप लोग पढ़िएगा, मैं भी उसकी डिटेलिंग में नहीं जाऊंगा. आप मुझे बताइए एक चाय की किट में कितना पैसा लगेगा, 2 हजार रुपए. बार्बर की किट में कितना पैसा लगेगा. कोई साइकिल पे एक मशीन रख के यदि रोमिंग टेलर हो जाए कितना पैसा लगेगा. और ये सच मानिएगा कि वो एस्पिरेशन सब खत्म हो गए हैं क्योंकि हम लोगों ने बड़ा मार मार के लोगों को यहां से रुखसत किया है.
वो पहले भी कंपल्शन में आए थे, अब भी कंपल्शन में ही वापस आ रहे हैं, और 4-5 हज़ार रुपये यदि उनको गांव में मिल जाते हैं और 10-12 हज़ार रुपये शहर में मिलते हैं, दोज 4,000-5,000 रुपीज आर मच बेटर देन दिस 10,000 रुपीज इन द सिटी ऑफ दिल्ली एंड बॉम्बे एंड स्टे इन स्लम. वो फैमिलीज तभी सर्वाइव कर पा रही हैं जब उनके मोर देन वन फैमिली मेम्बर्स आर अर्निंग, देन ओनली दे आर एबल टू सर्वाइव इन द सिटी. इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पीपल लाइक अस, लार्जली द गवर्नमेंट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, नॉट टू यू नो ट्रांसफर कैश एज डोन, बट टू पुट इन मनी इन द एम्प्लॉयमेंट पार्ट. मतलब इतना बुरा हाल है इस समय कोलार में, कर्नाटका में 50 पैसे किलो लोगों ने टमाटर बेचा है और नहीं तो फेंका है. अभी बिहार में एक जगह, मतलब वी वर टॉकिंग अबाउट दी प्रोक्योरमेंट ऑफ दी वेजिटेबल्स, एंड द गाय वॉज रेडी टू गिव 100 kg 1 क्विंटल ऑफ ग्रीन चिली फॉर 400 rupees. 4 रुपए किलो की मिर्ची बंदा बेच रहा है, क्योंकि इस समय उसको यह है कि जो मिल जाए वो भला. और बहुत सारे बड़े ट्रेडर्स ने, कंपनीज ने उस सबका खूब दबा के फायदा उठाया. They've stored wheat, you know, rice, everything. डिस्ट्रेस प्राइस पे खरीद के. तो ये वो टाइम है जब सरकारें करें तो बहुत अच्छा, बट यदि सरकारें ना करें तो हमारे जैसे इंडिविजुअल्स इंस्टीट्यूशंस की जिम्मेदारी है दैट वी पुट इन द मनी इन द विलेज इकोनॉमी एंड वी स्टॉप द डिस्ट्रेस्ड माइग्रेशन अगेन, एंड वी कैन सर्टेनली डू दैट. और उनकी नीड कोई बहुत बड़ी नहीं है. उसी से जुड़ा हुआ एक मेरा और प्रश्न था कि Do you see an opportunity here for the civil society organizations, NGOs, social ventures to collaborate? Because in different ways, each of them are dealing with similar kind of problem. So, Prof, unlike many other people, I feel that the क्योंकि हम थोड़ा मतलब हमारा एक fashion है इस देश में civil society को गालियाँ देना, तो हम लोग कोलैबोरेशन पे भी बड़ी गालियां देते हैं. तो जब मुझसे कोई बोलता है तो मैं कहता हूँ कि भाई एयरटेल वोडाफोन से मिलकर कोलैबोरेट क्यों नहीं करता. एनपीए में करते हैं, लोन माफी में सब कर जाते हैं, बट काम करने में तो कोलैबोरेट नहीं करते. यदि आप सिविल सोसाइटी को देखते हैं तो मैं ये मान के चलता हूँ कि सिविल सोसाइटी बहुत लार्ज स्केल पर कोलैबोरेशन में काम करती है, बहुत लार्ज स्केल पर कोलैबोरेशन में काम करती है. आप किसी भी इंस्टीट्यूशन को उठा के देख लीजिए, मतलब हमारे जैसे इंस्टीट्यूशन को उठा के देख लीजिए, हम सैकड़ों ऑर्गेनाइजेशन के साथ में काम करते हैं. तो दैट इज कोलैबोरेशन ओनली. आई वाज टॉकिंग अबाउट कोलैबोरेशन इन टर्म्स ऑफ क्रिएटिंग एन आइडेंटिटी ऑफ द सेक्टर, यू नो, लाइक दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. लाइक यू हैव सीआईआई एंड नेस्कॉम एंड वी डोंट हैव एनीथिंग लाइक दैट इन द सिविल सोसाइटी और द सोशल सेक्टर एज सच. आई मीन वो उसमें वो फेलियर है प्रॉफ हमारा, हमारा मेरा. मैं भी बहुत रिस्पॉन्सिबल हूँ उस फेलियर के लिए, क्योंकि आज आप मुझे एक सीनियर सिविल सोसाइटी लीडर बोलते हो, सीनियर जस्ट बिकॉज 20-22 साल लगा दिए हैं यहाँ पर. बट आई थिंक हम लोग उस तरह से नहीं कर पाए हैं. देर इज़ अ फोरम कॉल बानी, उसको भी मजबूत करने का काम हम लोगों ने नहीं किया है, क्योंकि तो दैट इज समथिंग विच इज़ एन अपॉर्चुनिटी एंड द नीड बोथ फॉर अस. And certainly we should do that. And it's not that the conversations are not happening. A lot of conversations are happening on that. Because we need to assert our role. We need to take that space for ourselves. Because इस पूरे pandemic में, इस पूरे disaster में लोगों को जिंदा रखने का काम बहुत बड़े level पर average citizen या civil society ने किया. There's no doubt about it. That's true. The larger organizations failed, but the small individual did much more work. Massive. और पूरा रिस्क लेके, मतलब किसी को नहीं पता था, किसी के पास पीपीई किट क्या ढंग के मास्क N95 खरीदने के पैसे नहीं थे, तब भी लोग गए हैं सड़कों पर, किया ही है. तो दिस इज अ नीड एंड वी सर्टेनली वी आर वर्किंग ऑन इट, बट उतना हम लोग शायद उस पर काम नहीं कर रहे हैं जितना हमें करना चाहिए. Any last questions anybody has? I mean, you can ask it. You don't have to key it in. Nahi.
So Anshu, one last request. Anji. एक बार सफर को रिसाइट कर दो। सफर अच्छा सफर जो है ना प्रोफ वो कोविड का इसलिए कर तो मैं एक बार देखता हूँ सफर सफर कहीं अलग से मैंने मैं कोविड ही कर सकता हूँ शायद कोविड ही मेरे पास है पूरी बट वो I think people don't know, but Anshu is both a good photographer and a good poet and a writer. Still, if you go to YouTube, एक बार मैंने तब ये जगह तुम्हारी है. I had also captured it on video. So to the class, I'll mail it. मुझे बस एक मिनट दीजिएगा, मुझे ढूंढनी पड़ेगी कहीं पे कहाँ लिखी है. When we were doing research, we came across that on YouTube. हाँ, तो मैंने ही अपलोड किया था. That's on my channel. तो ये कोविड ही लिखना शुरू किया था वो जो मैंने आपको कहा ना कि मैं बहुत बहुत दुखी हो गया था चीज़ों को लेके तो पहला तो मैंने लिखा था कि तुम वापस ना आना वहीं बस जाना तो वो आपको मिलेगा वो बीबीसी ने एक रेडियो पे भी किया था कुछ लॉकडाउन डायरीज करके मैं दूसरा सुना देता हूँ ये इसी से वो सफ़र जो भी एक एनिमेटेड फिल्म आई है आठ लैंग्वेजेस में आई है इट इज अप ऑन आवर सोशल मीडिया ऑल्सो इट्स इन एट लैंग्वेजेस मैं उसको आपको थोड़ा पाँच मिनट का पेशेंस रखना पड़ेगा ये सेकंड है जिसका पार्ट सफर हुई इट सेज सुनो हमने तो कभी नहीं कहा कि जिन मकानों में तुम बसे हो वो हमने बनाए और हमने तो ये भी ना बताया कि जिस दाल चावल से तुम्हारा पेट भरा है वो हमने उगाए हमने तो कभी नहीं जताया कि जिस सड़क पर गाड़ियां दौड़ती हैं तुम्हारी वो हमने बनाई और हमने जोड़ी रंगी सवारी ये गाड़ियां फल मंडियों में हम ढोते हैं सब्जियां हम बोते हैं तुम्हारी दीवारों की चमक में हमारे हाथों का रंग है तुम्हारे मकान की नींव में उसकी छत में हमारा दम है हमने तो कभी बोला ही नहीं कि जिस रिक्शा में तुम बैठते हो वो हमारे फेफड़े खींचते हैं तुम्हारे घरों के गमलों में खिले रंग बिरंगे फूल गार्डन की घास हम अपने पसीने से सींचते हैं हमने तो ये तक ना बोला कि तुम्हारे बच्चों की स्कूल की गाड़ी के ड्राइवर हम हैं नीचे उतर कर बच्चों को कॉलोनी के गेट तक छोड़ने वाले हेल्पर हम वो शाम की चाय के साथ गर्मा गर्म समोसे मूंग की दाल के लड्डू चाशनी से भरी बारीक जलेबियाँ और वो कई किस्म के पानी वाले गोलगप्पे हम बनाया करते हैं तुम्हारी रसोई की झूठन कपड़ों का पसीना फर्श पर हर तरह के दाग जूतों के साथ आई सड़क की कीचड़ सब तो करते हैं नाक पर रुमाल रखे बिना हमने तो ना स्कूल मांगे ना सड़क ना बड़े मकान ना गाड़ियां ना पक्की छत ना कोई बड़े पार्क तुम्हारी रसोई भर जगह ली थी शहर के किसी गंदे कोने में टॉयलेट साझा था घर चूता था और सड़क भी तो घर था या पार्क का कोई कोना लकड़ी के छोटे से बक्से में कॉलोनी के गेट पर बैठने में खुश थे हाथ में डंडा लिए जागते रहो की आवाज देते खुश थे गंदी गलियों में अपने बच्चों को खेलते देखते खुश थे और खुश थे जैसा भी था जो भी था बस मान लो कि खुश रहने के लिए खुश थे आज कह रहे हैं क्योंकि दुखी हैं दुखी होने के लिए दुखी नहीं पर दिल से दुखी हैं सोचते हैं एक बार सिर्फ एक बार आवाज देकर इशारा करके फोन उठाकर रोका तो होता Thank you. I think let's all unmute ourselves and give Anshu a big clap. It was really nice. Thank you so much, Anshu. Thank you so much.
Wonderful session. Really grateful work to you for this. And on a mail, I'll connect you with Vishnu Panitaji. Vishnu Panitaji is the CEO of JSLPS. And they have a reach to about 31 lakh women, about close to 2.53 lakhs SHGs. So, I mean, there's a possibility of collaborating and working together with. And that will bring you more often to Jharkhand and perhaps to Jamshedpur. Thank you. All the best. All the best to you. And I'm just a mail away. So, you know, whenever. Thank you so much. Thank you so much. And thank you everyone for joining. It was a very energizing and very sensitive evening in many ways. All thanks to Anshu. Thank you. Thank you, Anshu. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you, everyone. Okay. Thanks, everyone. Bye. Thank you, sir. Bye-bye.